किसी ने अपने को चैलेंज किया है कि हिम्मत है तो ब्लैक होल बना के दिखाओ। ब्लैक होल? हाँ। मुझे बता दी ब्लैक होल क्या होता है? ब्लैक होल दुनिया की सबसे खतरनाक चीजों के अंदर से एक चीज है। उसकी चपेट में अगर पृथ्वी भी आ जाएगी उसको भी निगल लेता है। चांद तारे आकाश पूरा यूनिवर्स उसकी चपेट में आ जाएगी, उसको निगल लेता है और डकार भी नहीं लेता है। ये होता है ब्लैक होल। तो क्या अपन बना सकते हैं या नहीं बना सकते? अरे मैं तो क्या पूरी दुनिया के अंदर कोई भी ब्लैक होल नहीं बना सकता है। नहीं बना सकते। नहीं बना सकते। Wake up to reality.